आज आम पढ़ा मौर्यन एम्पायर पार्ट 2। आज प्रथम क्वेश्चन होची व्हिच रिलीजन वाज एडॉप्टेड बाय अशोका आफ्टर द कॉन्क्वेस्ट ऑफ कलिंग। तो क्वेश्चन रे कोन कहछि कलिंग युद्ध पर अशोक को धर्म ग्रहण करथिले। तो आंसर होची बुद्धिज्म। ऑप्शन नंबर बी होची यार राइट आंसर। तो कलिंग युद्ध पर अशोक बौद्ध धर्म ग्रहण करथिले। नेक्स्ट क्वेश्चन हु इन्फ्लुएंस अशोक टू फॉलो बुद्धिज्म। तो क्वेश्चन रे कोन कहछि बौद्ध धर्म को पालन करबा पय अशोक को किए प्रवक्ताई थिले बा कहा द्वारा से इन्फ्लुएंस होइथिले। आंसर होची उपगुप्त। ऑप्शन नंबर सी होची यार राइट आंसर। अशोक उपगुप्तों द्वारा बौद्ध धर्म ग्रहण करथिले। नेक्स्ट क्वेश्चन द थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल वाज convened during the reign of king। तो क्वेश्चन रे कोन कहछि तृतीय बौद्ध सम्मेलनी को राजांको समय रे होइतिला। तो आंसर अशोक। ऑप्शन नंबर सी होची यार राइट आंसर। अशोकଙ୍କ समय रे तृतीय बुद्ध सम्मेलनी होइतिला। नेक्स्ट क्वेश्चन whom did king Ashoka sent to Srilanka to spread Buddhism। तो क्वेश्चन रे कोन कहछि सम्राट अशोक काहाकू श्रीलंका को पठाइतिले बुद्धिज्म को प्रचार करबा पई। तो आंसर होची बोथ ए एंड बी। से महेंद्र जे कि तांकर पुओ और संघमित्र जे कि तांकर झियो उभय को बौद्ध धर्म प्रचार पई श्रीलंका पठाइतिले। नेक्स्ट क्वेश्चन हु deciphered द ब्राह्मी inscription of Ashoka फर्स्ट टाइम। तो क्वेश्चन रे कोन कहछि अशोकଙ୍କ द्वारा लिखित ब्राह्मी लिखि को किए प्रथमे पढ़िथिला। तो आंसर ऑप्शन नंबर ए जेम्स प्रिंस। जेम्स प्रिंस नामक व्यक्ति अशोकଙ୍କ ब्राह्मी लिपि को प्रथम थर पढ़िथिले। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हाट वाज द कोर्ट लैंग्वेज ऑफ अशोक। तो क्वेश्चन रे कोन कहछि अशोकଙ୍କ सभार भाषा कोन थिला बा कोर्ट लैंग्वेज कोन थिला। आंसर होछि प्राकृत। ऑप्शन नंबर बी होछि यार राइट आंसर। प्राकृत भाषा थिला अशोकଙ୍କ सभार भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन हु कंस्ट्रक्टेड सांची स्तूप। तो क्वेश्चन रे कोन कहछि सांची स्तूप को ये निर्माण कराइथिले। तो आंसर अशोक। ऑप्शन नंबर सी होछि यार राइट आंसर। अशोक सांची स्तूप को बनैथिले। नेक्स्ट क्वेश्चन लायन कैपिटल ऑफ अशोकन पिलर हैज बीन फाउंडेड एट। तो क्वेश्चन रे कोन कहछि लायन कैपिटल जहा कि अशोकଙ୍କ द्वारा बना हिची ताहा कोठारे अछि। तो आंसर सारनाथ। सारनाथ रे अशोकଙ୍କ द्वारा निर्मित लायन कैपिटल अछि। नेक्स्ट क्वेश्चन हु बिल्ट द सिटी ऑफ श्रीनगर इन कश्मीर। तो क्वेश्चन रे कोन कहछि काश्मीर रे अवस्थित श्रीनगर शहर को किए स्थापना करथिले बा निर्माण कराइथिले। तो आंसर होछि अशोक। ऑप्शन नंबर ए होछि यार राइट आंसर। काश्मीर रे थिबा श्रीनगर शहरटी अशोकଙ୍କ द्वारा निर्मित बा प्रतिष्ठित। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इंसिडेंट इंडियन किंग
had adopted Dhamma Mahamattas। तो क्वेश्चन रे कौन कहछि पुरातन भारतर कौ राजा धम्म महामात्रा को नियुक्ति प्रदान करथिले। तो आंसर होछि अशोक। अशोकଙ୍କ द्वारा धम्म महामात्रा नियुक्ति पाइथिले। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हाट वाज द मेन ऑक्युपेशन ऑफ द पीपल ड्यूरिंग मौर्यन एम्पायर। तो क्वेश्चन रे कौन कहछि मौर्य जुगरे लोकमानकर मुख्य जीविका कौन थिला। तो आंसर होछि ऑप्शन नंबर ए एग्रीकल्चर। कृषि थिला मौर्य जुगरे लोकमानकर मुख्य जीविका। नेक्स्ट क्वेश्चन द रेवेन्यू कलेक्टेड फ्रॉम द क्राउन लैंड वाज कॉल्ड। तो क्राउन लैंड रु जो कर आदाय करा जाउतला ताकू कौन कहा जाए। आंसर होछि सीता। ऑप्शन नंबर ए होछि यार राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हाट वाज यूज्ड इन द कंस्ट्रक्शन ऑफ रॉयल हाउसेस ड्यूरिंग मौर्यन पीरियड। क्वेश्चन रे कौन कहछि मौर्य जुगरे राजकीय गृह निर्माण करिवा पई कौन व्यवहार करा जाउतला। तो आंसर वुड। ऑप्शन नंबर ए होछि यार राइट आंसर। राजकीय गृह निर्माण करिवा पई मौर्य जुगरे काठ को व्यवहार करा जाउतला। नेक्स्ट क्वेश्चन हु वाज द लास्ट रूलर ऑफ मौर्यन डायनेस्टी। तो क्वेश्चन रे कौन कहछि मौर्य वंशर शेष शासक किए थिले। आंसर होछि बृहदत्त। ऑप्शन नंबर बी होछि राइट आंसर। बृहदत्त थिले मौर्य वंशर शेष शासक। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हिच डायनेस्टी रूल्ड ओवर मगध आफ्टर मौर्यन डायनेस्टी। तो क्वेश्चन रे कौन कहछि मौर्य वंश परे मगधरे कौ राजवंश शासन करथिले। तो आंसर होछि शुंग डायनेस्टी। ऑप्शन नंबर बी होछि राइट आंसर। मौर्य डायनेस्टी परे शुंग डायनेस्टी मगधरे शासन करथिले।